ओट्स के इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले हमें 1 कटोरी के करीब प्लेन वाला ओट्स चाहिए। 1 कटोरी के करीब हम इसमें सूजी डाल देंगे और यहाँ पर हम दही डालेंगे। तो हम यहाँ पर 2 से 3 चम्मच के करीब दही डाल देंगे। 1 कटोरी के करीब पानी डाल के इनको अच्छे से मिक्स कर देना है और इसको फूलने के लिए 10 से 15 मिनट छोड़ देना। काफ़ी अच्छे से फूल चुका है। इसमें थोड़ा सा गाढ़ा था तो इसमें 2 चम्मच के करीब और पानी डाल दें और इसकी तरह से मिक्स कर दें। यहाँ 1 टमाटर ले लें जिसकी बीजें निकाल दें, छोटा साइज़ कट करके डाल दें। खूब सारा हरा धनिया, हरी मिर्च डाल के इनको काफ़ी अच्छे से मिक्स कर दें। स्वाद अनुसार नमक, यहाँ 1 चम्मच के करीब चिली फ्लेक्स, आधा चम्मच कच्चा जीरा और यहाँ पर खाने वाला सोडा 1/3 के चम्मच के करीब डालकर इनको मिक्स कर दें। और मिक्स करने के बाद यहाँ पर हम एक प्लेट लेंगे और इसको हम ऑयल से ग्रीस कर देंगे। ग्रीस करने के बाद जो बैटर बना के रखा है इसको डाल देंगे और ऊपर से हम थोड़ा सा लाल मिर्च छिड़क देंगे और इसे स्टीम करेंगे। थोड़ा सा हरा धनिया भी ऊपर से डाल दें, काफ़ी अच्छा देखने में लगता है। 10 से 15 मिनट इसे स्टीम करें। स्टीम करने के बाद इसको निकाल ले, चेक कर ले कि अच्छे से पका हुआ है कि नहीं। काफ़ी अच्छे से पक चुका है, आप देख सकते हैं काफ़ी क्लीन निकला। अच्छे से ठंडा होने दें और इसे हम अब कट कर देंगे। तो कट करने के बाद अब इसे देख सकते हैं कि ये हमारा जो ओट्स का नाश्ता, सूजी का नाश्ता बिल्कुल बन के तैयार है। अब इसमें थोड़ा सा ट्विस्ट देंगे, थोड़ा सा इसे हम ऑयल में हम इसे थोड़ा सा हम सेक लेंगे जिससे जो ये नाश्ता है ना और टेस्टी बन जाएगा। तो ये ओट्स और सूजी का हमारा बहुत ही हेल्दी, बहुत ही टेस्टी सा नाश्ता बन के बहुत ही हेल्दी, बहुत ही क्विक और इजी सी रेसिपी है। आपको बहुत पसंद आएगी। वीडियो में ज़रा भी कुछ लाइक शेयर सब्सक्राइब। मिलते हैं नई रेसिपीज़ का, तब तक के लिए